Thank you. Tell us, do you think it's a good start in Bollywood by signing Purab ki Awaz? See, as I told you before, this is not my first movie. This is my third as a lead. My first movie was Maji the Mountain Man, directed by Mr. Ketan Mehta. Then again I did a film, Akira, directed by renowned director Mr. A.R. Murugadas. And then as a lead I did a film called Parishanpur, directed by Mr. Dilip K. Mukharia. Again I did another film called Chakalaspur, yet to be released, by Mr. Rajneesh Jaiswal. So this Purab ki Awaz is very special film for me because I am from Assam and this movie is based on Assamese 17-year-old martyr. So I think, yeah, this is a good choice and a good opportunity for me to debut in Bollywood as lead. Okay, do you think, tell us if I'm wrong somewhere. Okay. The entire film is based on a real story? Yes, it is a real story, but the way the narration is different. Have you seen Rang De Basanti? It is quite close. Yeah, yes, it is quite close to that movie. The narration is quite similar with that movie. I played two characters in this movie. One is the martyr Kanaklata and the other is Urmila. My name is also Urmila. I played the another extremist character, Urmila. That girl, the Urmila, land in this martyr's village, and she get into her life. She got to know about her life, past life, and the fighting, and she relate with her, and she convert to Kanaklata. Okay, and this is quite interesting. See, as she was only 17 years old when she died, so there's nothing much to much for me to read and get to know about her. But I would like to thank my director in this point, Mr. Chandra Mudai. He took a very interesting way to portray that character, and he took so many cinematic liberty to portray this martyr character. Okay, the promo or the teaser, whatever we have seen, look very teaser. Promising. Yes, the teaser is. Look really promising. It is. On the teaser, is like my reason half the battle is won. I think so. Did you though you already work with Ketan Mehta and he doesn't need any sir. Introduction. No. Do you want him to be there for some of the promotion? I love to call sir. His comment always. Because sir made this kind of movies, based on true story. The Machi was based on true story. This movie is also based on a true story, true martyr's life. So I would like to request sir from through you people, ki please sir come and watch this movie and just bless me, bless us. Apart from Ketan, do you want Nawaz to be part of it? I love to invite him. And Ketan sir is my senior because I am from FTII, Pune. So he is my senior. Okay, the last one, what message do you want to give to the audience? Why they come and be a part of your film? Because I want everyone to know about that lady. Because she deserves to be known. People know about Rani Lakshmi Bai. This is, she is one of the lady martyr. Nobody knows. This is 2016. This is our fault. We Assamese couldn't brought her earlier. But now we are trying hard to introduce herself in front of the world. So I would like to request audience, please come and watch and get to know about her, like Mary Com and all. Ma'am, tell something about your future projects in Bollywood. I'm reading scripts now. I'm waiting for my Akira to get released. It is expected release by September. And my two other films, Parishanpur and Chakalaspur, are yet to be released. Expected release is this year. With Bollywood, you also do regional films? Yes, I do. I debuted in a Tamil movie, Valakki and Padanthum Budhya, case number 18 by night, with the renowned director Mr. Balaji Shaktivel. We won two national awards for that movie. And I played the main lead in that movie. Then I did Malayalam movie as a main lead. Then I did Bengali movie as a main lead. Then I am doing Assamese movies now. Hindi. जब हम फ्रीडम फाइटर्स की बात करते हैं, रानी लक्ष्मी बाई और जितने भी फीमेल फाइटर रही हैं, उनका नाम है कहीं ना कहीं जानते हैं, ये कहानी बनाने की खास वजह एक 17 साल की लड़की जो शहीद हो गई,
यह आइडिया है कि हमारा जो किताब है जो हमारा हम छोटो से उच्च पढ़ाता है कनकलता बारे में थोड़ा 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 सा दो लाइन है जो कनकलता ये 42 में शहीद हुआ था इसे लेके थोड़ा हम बच्चा लोग पहले जो हिस्ट्री था उसको आजकल तो हिस्ट्री नहीं है इसलिए आजकल थोड़ा प्रॉब्लम होता है जो आदमी लोग को पहले क्या हुआ हमारा कौन कौन राजा आया कौन ये हुआ ये बारे में लेकिन हमारा ये थोड़ा सा किताब में दो लाइन लिखा हुआ है जो शहीद हुआ है कौन कौन था लेकिन एक लड़की जो इतना कम उम्र में इतना आदमी गया था हजार हजार आदमी गया था इसका पहले लाइन में जाने का कोई तो वो होगा कैसे लड़के होना चाहिए उसको हम कोई जमा करके उसको आदमी लोग को पास लेने के लिए हम डायरेक्टर में बहुत कोशिश किया था इसी गांव गांव घुमा है ये कनकलता कैसा था पहले छोटों से किया था कुछ तो होना चाहिए क्योंकि इसलिए वो पहले गया ना पहले लाइन में गया कुछ तो होना है 17 साल में इसलिए वो सोच के हम बनाया उसके साथ जो हमारा बॉम्ब ब्लास्ट दिखाया वो सही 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 का सही घटना है ये हो गया असम में हुआ है बहुत बार हुआ है उसको भी थोड़ा हम देश को जाना चाहिए क्योंकि इसके हमारा इंडिया को जाना चाहिए टेररिज्म का भी उसको हमारा प्रॉब्लम हुआ है जैसे हम देखा था बॉम्बे में जो हुआ था जो टेररिस्ट ने ताश में हुआ था ऐसे हम तो बच्चे से जो बड़ा हुआ था टेररिज्म के हम लोग नॉर्थ ईस्ट में इसे हम लड़ाई करके ये हम बड़ा हुआ है इसलिए इसको भी हम ये कहानी में जोड़ के जो भी लेकिन दोनों जो कैरेक्टर है दोनों सही कैरेक्टर है ऐसा है अभी तक तो है लड़की भी है लड़का भी है टेररिज्म में जैसे पहले जो हमारा फ्रीडम फाइटर वो भी है लड़का भी है बड़ा बुजुर्ग भी है जैसे ऐसा बात ये पूरा नॉन ईस्ट में चला है और जो टेररिज्म का सारा इंडिया में चल रहा है इंडिया का बाहर भी चल रहा है इसके लेकिन सरकार ने हमको कुछ नहीं किया अभी तक तो। हम ऐसा इतना अच्छा कदम लिया तो कुछ सरकार करना चाहिए लेकिन उसका कोई ये नहीं है क्योंकि इसको खाली एक किया है उसका एक मूर्ति बना के इसका गाँव में रखा है इसके बारे में कुछ नहीं किया है अभी तो इसका साथ एक साथ गोली खा के जो गोली खाया अभी तक तो जिंदा है वो 98 हुआ है 98 साल हुआ है अभी बुढ़ा है उसका भी हम कहानी में लेके वो हिस्ट्री में बोल रहा है वो आदमी बोल रहा है कनकलता कैसा था कैसे लड़ाई हुआ बच्चे में कितना ये था इंग्रजों से कैसे ये मजाक उठाया कैसे इंग्रजों के साथ लड़ाई किया वो सबको ये दिखाया हम दिखाया इसी कहानी में आप चाहते हैं कि फिल्म देखने के बाद सरकार गवर्नमेंट कोई कदम उठाए जो एक सिर्फ उनका स्टैचू लगा दिया है उसके आगे कार्रवाई हो उन्हें सम्मानित करा जाए तो हम लगता नहीं आजकल जो सरकार हुआ है वो लोग का तो खाली ध्यान देते हैं वो लोग का कौन ये मंत्री होगा कौन ये है लेकिन हम सोचा नहीं क्योंकि हम जो आदमी लोग जाना चाहिए हम आदमी का साथ एक कहानी लेना चाहिए सारा इंडिया को जैसे हम नॉर्थ ईस्ट का पूरा हिंदी फिल्म हम हमारा नॉर्थ ईस्ट में देखते हैं जैसे बहुत बड़ा बड़ा फिल्म करोड़ रुपया इधर से आता है लेकिन इधर का कहानी लेके इसलिए हम इधर का भी कहानी थोड़ा दिखाए और दूसरा का भी स्टेट में ऐसा तो कोई होना होने से कोई प्रोड्यूसर निकल के आइए जो तमिलनाडु हो जो भी फ्रीडम फाइटर में 1942 में है जो अभी जो है उसको लेके थोड़ा सिनेमा बनाने से भी स्टोरी बनाने से वो रियल होने से थोड़ा अच्छा लगता है जो ज़्यादा मसाला देने का अलग बात है इसलिए हम बड़ी स्टार नहीं लिया है इसको क्योंकि हमारा ये स्टोरी हमारा स्ट्रॉन्ग है सही घटना है सही ऐसा हुआ है गाना भी हमारा बहुत कष्ट से बनाया एक बिहू रखा है बिहू इसलिए रखा है बिहू असम का जान है जो अभी तक तो बिहू चल रहा है एक महीने दो महीने बिहू चलता है इसलिए थोड़ा सा बिहू का जैसे असम से बनाया हुआ है ये और असम से हमारा कितना लड़ाई हुआ है जैसे 62 में हमारा चाइना युद्ध हुआ है इसी सीमा में हम इधर हमारा बांग्लादेश बॉर्डर है इधर भूटान है इधर चाइना है बर्मा है हम लोग कैसे एरिया में ये है नॉर्थ ईस्ट लेकिन पिक्चर को हम असमिया बनाने से उसको इतना चलता नहीं इसलिए हम हिंदी से बनाया कष्ट किया है तो अच्छा लगेगा जब सारा हिंदुस्तान थोड़ा देखेगा हमारा नॉर्थ ईस्ट का ये घटना को देखेगा हम भी है हिंदुस्तान का साथ इसको समझना चाहिए उन्होंने फिल्म के कंसेप्ट के बारे में मेरे से डिस्कस किया था तो उसके बाद जब हम लोगों ने कहा कि फिल्म की मेकिंग किस तरीके से की जाएगी ठीक है आई एम प्लेइंग एज एग्जीक्यूटिव प्रोड्यूसर ऑफ दिस फिल्म तो उसके बाद हम लोगों ने देखा कि बजट को लेकर या सर एक क्योंकि उन्होंने जब इन्होंने मुझे सब्जेक्ट बताया कि सब्जेक्ट क्या था सब्जेक्ट मुझे बहुत स्ट्रॉन्ग लगा सब्जेक्ट मुझे लगा कि हाँ ये चूही और एक सीधी सी बात है कि जब हम देश के बात करते हैं तो सबके अंदर देशभक्ति है पूरे देश में
असम ऐसा नहीं है कि असम अपने आप को अलग समझता है, असम भी हमारे देश का ही पार्ट है। तो जब इन्होंने देखा तो हमने उसके बाद हमने सारा टेक्निकली देखा, उसका रेकी वगैरह किया लोकेशन, और लोकेशन वॉज ए वेरी ब्यूटीफुल। अगर आपने जैसे थिएटिकल प्रोमो में भी देखा होगा, लोकेशन हम लोगों को बहुत अच्छी मिली। और जो इस फिल्म के डायरेक्टर हैं मिस्टर चंद्रा मुदोई, वो ऑलरेडी इससे पहले 11 फिल्में बना चुके हैं असम रीजन की, एंड 11 की 11 फिल्में बहुत सुपर हिट उस दिन। तो उन मतलब उसके लिए तो हम लोगों को बहुत ज़्यादा कॉन्फिडेंस था कि ठीक है उसके बाद होगा, लेकिन इट्स अ बिग बजट फिल्म। तो इन्होंने कहा कि हम बजट का कोई इशू नहीं है और हम लोग चाहते हैं कि एक अच्छी चीज़ बने और एक अच्छा मैसेज जाए कंट्री को। तो हम सब लोगों ने एफर्ट किया और अब जाकर जो ये फिल्म का लुक निकल के आया है, तो वी आर सेटिस्फाइड। और आई होप कि जब ये रिलीज़ होगी फिल्म तो उसके बाद भी अच्छा ही रिस्पॉन्स मिलेगा। जब हम लोगों ने डिस्कस किया था तो हमने सोचा था कि पहले सोचा था कि हम लोग किसी बड़े स्टार को लेकर जाते हैं, लेकिन जब हम लोगों ने वाकई फिल्म को डीपली हमने उसका स्क्रीन कंटेंट देखा, उसका स्क्रीन प्ले वगैरह देखा, मेरे को कहीं से कहीं तक नहीं लगा कि हम किसी स्टार को लेकर इसको जस्टिफाई करते। हाँ ठीक है, उसमें हम लोग का एक एक्सपोजर मिल जाता है, लेकिन आई थिंक कि हमारा